हेलो दोस्तों। आज हम बात करने वाले हैं पशु के खांसी के बारे में कि पशु जो हमारा खांसने लग जाए तो हम क्या कर सकते हैं उसके लिए। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए, क्योंकि हम इस चैनल के माध्यम से पशुओं के बारे में जुड़ी सारी समस्याओं की जानकारी, बीमारियों की जानकारी और प्लस दवाओं की जानकारी, देसी इलाज आपके लिए लेकर के आएंगे। तो दोस्तों, चलिए बात करते हैं कि अगर हमारा पशु धांसने लग जाए या खांसने लग जाए तो हम अपने घर से कैसे इलाज करेंगे, उसका क्या उपचार करें कि हमारे पशु की खांसी ठीक हो जाए। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज हम आपको दो देसी उपचार एक साथ बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, एक ही वीडियो में दो उपचार। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों। देखिए, जो पहला उपचार है उसमें तो आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी: हल्दी, शहद और काली मिर्च। ये तीन चीज़ों के द्वारा हम अपने पशु की खांसी ठीक करेंगे। तो दोस्तों, बात करते चलिए किसकी कितनी मात्रा लेनी है हमको। तो दोस्तों, जो हल्दी लेनी है वो तो हमको 20 ग्राम लेनी है। अब जो शहद लेनी है वो 100 से 200 ग्राम, जैसे पशु का वेट हो। अगर आपका पशु सामान्य है तो आप 100 ग्राम ले सकते हैं। अगर आपका पशु बड़ा है तो आप 150 से 200 ग्राम ले सकते हैं। अगर आपका पशु थोड़ा सा 3 कुंटल से कम का है तो आप थोड़ा बहुत कम भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों 100 से 200 ग्राम के बीच में शहद बढ़िया काम करती है। अब दोस्तों, बात करते हैं काली मिर्च की। काली मिर्च दोस्तों, अगर 3 कुंटल के आसपास जानवर है तो 10 से 15 काली मिर्च के दाने, और अगर 3 कुंटल से ऊपर है तो 15 से 20 काली मिर्च के दाने। अब काली मिर्च, हल्दी गांठ वाली ही लेनी है दोस्तों, मार्केट की पिसी पिसाई हल्दी नहीं लेनी है। हल्दी और काली मिर्च दोनों को कूट पीस करके बढ़िया एक बारीक सा पाउडर हमको तैयार कर लेना है। फिर दोस्तों, करना क्या है, पाउडर, काली मिर्च और शहद तीनों को मिला करके बढ़िया सा पेस्ट तैयार करना, जो एकदम मीठा पेस्ट आएगा, स्वादिष्ट। इसको पशु आसानी से खा भी लेगा। दोस्तों, इस फार्मूले को हमको जो है 2 से 3 दिन तक प्रयोग करना है और हमारे पशु की खांसी छूमंतर हो जाएगी। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं दूसरे फार्मूले की कि दूसरे में क्या करना है। मान लीजिए कभी हमारे पास शहद नहीं है या हल्दी नहीं है, तो फिर क्या करें, गांठ वाली हल्दी ही नहीं हमारे पास, तो फिर ऐसे में हमको एक दूसरे फार्मूले की ज़रूरत पड़ेगी। तो आइए दोस्तों, हम उसके बारे में बात करते हैं। जो दूसरा फार्मूला है उसमें करना क्या है, 100 से 150 ग्राम देसी घी और काली मिर्च की मात्रा जो है वही 10 से 15 दाने, मीडियम जानवर के लिए है। अगर आपका जानवर बड़ा है तो आप 15 से 20 काली मिर्च के दाने कर लीजिए और 150 ग्राम देसी घी कर लीजिए। तो दोस्तों, देसी घी और काली मिर्च के द्वारा हम अपने पशु की खांसी का इलाज भी कर सकते हैं। दोस्तों, दोनों ही फार्मूले हमारे बेहतरीन हैं, कोई किसी को पीछे नहीं कर सकता। दोस्तों, फील्ड में जो देखा जा रहा खांसी की समस्या, कई बार अक्सर देखा गया है कि दवाओं के फेल होने के बाद हमारे इस देसी उपचार से जानवर को हमने ठीक किया है। जी हाँ दोस्तों, जो देसी घी और काली मिर्च वाला फार्मूला है ये हमको ज़्यादा बेहतर लगा है शहद वाले फार्मूले के अपेक्षा में। तो दोस्तों, अगर आपके पशु को भी खांसी आई तो आप भी अपने पशु को इस फार्मूले के द्वारा ठीक कर सकते हैं। धन्यवाद।